हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे Redmi 4A की अनबॉक्सिंग के बारे में। ये फ़ोन मैंने अभी परचेज़ किया है फ्लिपकार्ट से, और जो सेल चल रही है उसके हिसाब से तो ये बहुत ही पॉपुलर फ़ोन होने वाला है। 6,000 रुपये के रेंज में आता है। इसकी 2.5 लाख यूनिट्स हैं जो 4 सेकंड के अंदर सोल्ड आउट हो गई थी। तो ये एक वन ऑफ मोस्ट पॉपुलर फ़ोन होने वाला है एमआई का। बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स में जो कंटेंट हैं उनकी बात करें तो इसमें एक फ़ोन होगा। हैंड फ्री एमआई के फ़ोन्स के साथ में पहले से कभी आती नहीं है। बॉक्स को ओपन किया तो पहले हमें अपना हैंडसेट मिल जाता है। ये गोल्ड कलर में आया है, साथ में कुछ यूज़र मैनुअल्स हैं, वारंटी कार्ड्स वगैरह है, और एक पावर अडेप्टर दिया है जो फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। साथ में एक सिम इंजेक्टर पिन है। ये देखिए, इसकी पावर अडेप्टर की रेटिंग्स आप दे सकते हैं। 3000 mAh की बैटरी है इसमें, जो फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है। 5 इंच की स्क्रीन है जो काफ़ी मुझे लगता है कि आपको एक दिन से ज़्यादा का बैकअप दे सकती है 4G में। डाटा USB 2.0 डाटा केबल है, जो स्टैंडर्ड डाटा केबल है इसके साथ में आती है। और एक ये सिम इंजेक्टर पिन। इसके अलावा इस बॉक्स में और कुछ भी नहीं है। तो ये तो था बॉक्स में। अब फ़ोन में और क्या क्या है वो हम चेक कर लेते हैं। बॉक्स को साइड में रखते हैं। जैसा मैंने पहले भी सुना था फ़ोन के बारे में, ये एक मेटल बॉडी फ़ोन नहीं है जो पॉलीकार्बोनेट बॉडी, प्लास्टिक बॉडी के साथ में आता है। दूर से यह हाथ में लेने पे ऐसा महसूस होता है कि ये मेटल बॉडी का है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। जो एंटीना लाइंस इसमें जो आपको दिखाई दे रही हैं, ये भी कोई एंटीना लाइंस नहीं है, बल्कि ये केवल डिज़ाइन बनाया हुआ है ताकि फ़ोन अट्रैक्टिव लगे आईफोन की तरह। राइट हैंड की साइड में वॉल्यूम रोकर है और पावर ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। नीचे की बात करें बॉटम में, तो यहाँ पे USB कनेक्टर दिया हुआ है, एक माइक्रोफोन आपको मिल जाएगा। लेफ्ट साइड की बात करें तो एक सिम इंजेक्टर पिन है जो कि हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ में आती है। आप इसमें एक माइक्रो सिम, एक नैनो सिम यूज कर सकते हैं, या फिर एक नैनो सिम और एक मेमोरी कार्ड आप यूज कर पाएंगे। दोनों सिम 4G सपोर्टेड है और वोल्टी पे काम करता है ये सेट। तो आपको 4G यूज करने में कोई परेशानी नहीं होगी। हाइब्रिड सिम स्लॉट है, इसलिए आप इसमें माइक्रो SD कार्ड से अपनी मेमोरी भी बढ़ा सकते हैं। ऊपर की बात करें तो यहाँ पर 3.5 mm का जैक दिया हुआ है, एक आईआर ब्लास्टर दिया हुआ है, साथ में आपको नॉइज कैंसलेशन माइक मिल जाएगा। पीछे की साइड में 13 मेगापिक्सल का कैमरा है जो कि LED फ्लैश के साथ में आता है। कॉर्नर पे दिया हुआ है, लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे, सॉरी राइट साइड के कॉर्नर पे। फ्रंट का कैमरा इसका 5 मेगापिक्सल का है, जो मैंने यूज करके देखा है। इतना अच्छी डिटेल्स नहीं देता है, लेकिन आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, काफ़ी हद तक अच्छी वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। स्क्रीन की ब्राइटनेस है वो काफ़ी कम है, वो स्क्रीन पैनल नहीं यूज किया है जो कि बाकी एमआई के फ़ोन्स में आपको मिलता है। और इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो स्नैपड्रैगन 425 का प्रोसेसर, क्वाड कोर प्रोसेसर इसमें दिया हुआ है। 5 इंच की स्क्रीन है जो HD डिस्प्ले है। 3120 mAh की बैटरी है, आईआर ब्लास्टर है। 2 GB रैम और 16 GB मेमोरी है इसमें। 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद में भी इसमें 1 GB आप यूज़ करने के लिए रख सकते हैं। रैम 1 GB फ्री दिखा रहा है, अभी मैंने आपको दिखाया था। बैक कैमरे से मैंने फ़ोटो लेने की कोशिश की जो काफ़ी हद तक डिटेल्स हमें प्रोवाइड करा देती हैं। जो बैक कैमरा है वो 13 मेगापिक्सल का है। फ्रंट कैमरे से उतनी क्लियरिटी, आपको क्वालिटी क्लियरिटी नहीं मिल पाएगी, लेकिन आप वीडियो कॉलिंग अच्छी कर सकते हैं। तो ये तो था कैमरे के बारे में। मोड्स काफ़ी दिए हैं, फ़िल्टर दिया हुआ है HD पनोरमा, जो कि ज़्यादातर आजकल आता ही है, ब्यूटी मोड्स है, ये लिख सकते हैं। लेकिन 6,000 रुपये की रेंज में आप और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक फ़ोन से। 13 मेगापिक्सल का कैमरा हो, 5 इंच की स्क्रीन है, 3000 mAh की बैटरी है, और MIUI के जो खास फीचर्स हैं, जो मेरे को सबसे अच्छा UI मिलता है चाइनीज़ फ़ोन्स का, काफ़ी पॉपुलर भी है ये। नोगट अपडेट के बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं है। जो इसके मोस्ट पॉपुलर फीचर्स हैं उनके बारे में बता दूं, जैसे चाइल्ड मोड है, ड्यूअल स्पेस है, स्टोरी लाइट मोड है, साथ में पॉकेट मोड है, क्विक बॉल है, जिससे आप मेन 4 या 5 ऐप यूज कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। वन हैंडेड मोड है। तो ये तो बेस्ट ऐप हैं, जो फीचर्स हैं MIUI के वो हैं। और ये फ़ोन एंड्रॉयड 6.0.1 यानी मार्स मेलो पे काम करता है। प्री इंस्टॉल ऐप्स की बात करें तो इसमें 6 प्री इंस्टॉल ऐप पहले से ही हैं, जैसे VPS है, फ्लिपकार्ट है, फेसबुक है, और मेक माई ट्रिप का ऐप है। ये कुछ मिला के 6 ऐप्स हैं जो पहले से इंस्टॉल हैं।
2 GB रैम है, क्वाड कोर 1.4 GHz का इसमें प्रोसेसर दिया हुआ है। एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की बात करें तो इसमें दिसंबर 2016 का अपडेट अभी तक दिया हुआ है। इसके अलावा कोई अपडेट नहीं आया। अब अगला अपडेट कब आता है ये अभी तक कोई जानकारी नहीं है। यूआई में कोई प्रॉब्लम नहीं है जो आप जानते हैं पहले से ही। अब इसका रिव्यू करेंगे, ये इसमें गेम्स या ऐप्स वगैरह में कोई लैग्स तो नहीं है, वो हम देखेंगे। रिव्यू 2 दिन के बाद में करूँगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स आने चाहिए, कोई भी कमेंट्स जिसका मैं जवाब ज़रूर दूँगा। थैंक्स। जय हिंद, जय भारत।